अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, मैं आज एक और वीडियो लेकर आया हूँ। ये एक माउंटेन बाइक आपको नज़र आ रही है। ये मेरे एक दोस्त की है। तो यहाँ जर्मनी में तो इसकी रिपेयरिंग बहुत महंगी है। तो आज मैं आपको इसका एक चीज़ है वो बताऊँगा कि कैसे आप इसको सेट कर सकते हैं। अक्सर ये फॉल्ट इधर आया होता है। ये देखें, ये दोस्त मेरे लेके गए थे तो उन्होंने साइकिलों वालों ने काफ़ी कीमत बताई इस चीज़ की। ये जो गरारियाँ लगी हुई नज़र आ रही हैं, ये जो पहली दो हैं इनके अंदर प्ले है। ये जो है नॉर्मल, अगर आप यहाँ पर जर्मनी में इसको रिपेयरिंग के लेके लिए जाते हैं तो ये मुकम्मल सेट जो है वो चेंज करते हैं गरारियों का। तो मैं आज आपको बताऊंगा, ये बड़ा ही आसान है और बड़ा इजी है। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि आप ये कोई भी गरारी अगर इसमें ख़राब है या लूज़ हो जाती है तो उसको हम कैसे सही करेंगे। आज जो इस साइकिल में मसला है वो पहली दो गरारियों में आया है, तो इसको हम खोलेंगे और मैं आपको बताऊंगा। बहुत ही आसान है, तो चलें जुड़े रहें मेरी वीडियो के साथ। तो मैं आपको बताता हूं कि माउंटेन बाइक की ये जो गरारियों का सेट है इसको आप कैसे एडजस्ट कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। ये देखिए जी, ये देखिए जी, ये मैंने अब इसको आपने उल्टा करना है साइकिल को इस तरह, ऐसे इसको आपने उल्टा किए हैं। तो बाद में ये है कि यहाँ पर अमूमन इसको खोलने के लिए 15 की जो है नट लगाता है, लेकिन ये बड़ा आसान है। ये क्लिप है, इसको ऊपर करें, ऐसे इसको घुमाएं, लूज करें। और सबसे पहले ये है कि ये जो इसकी ब्रेक है, क्योंकि ये टायर निकलेगा नहीं, इसलिए हम इसको पहले ब्रेक को यहाँ से ऊपर से इसको आज़ाद करवा लेते हैं। इसको दोनों तरफ से दबा के क्लिप में से इसको हम बाहर निकालेंगे। ये देखिए, इसको ऐसे दोनों तरफ दबाना है और बड़े आराम से इसको हमने ऊपर की तरफ निकाल लेना है। ये देखिए, ये दोनों तरफ से ऐसे इसका दोनों ब्रेकों का मुंह ऊपर की जानिब से खुल गया है। बजाय आप ये ब्रेक पैडल जो है ब्रेक पैड निकालें, इसकी बजाय आप ऊपर से इसको फ्री कर लें। ये इधर से मैंने इसको आज़ाद किया, ऐसे इसको थोड़ा सा हिलाएं, हिलाने के बाद ऐसे इसको ऊपर निकालने के बाद आप इसको ऐसे जमीन पे रख लें। ये नट जो है इसको खोलें, इसके अंदर एक स्प्रिंग होता है। मेरे ख्याल है कि थोड़ा करीब करके दिखाएं। ये देखें, ये स्प्रिंग है, मोटी साइड ऊपर की तरफ, ब्रेक वाली साइड नीचे की तरफ। ठीक है, ये देखें, ये एक स्पेशल नट लगा हुआ है। ये अंदर वाला खोलने की ज़रूरत नहीं है, हमने इसको एडजस्ट करना है। इसके लिए स्पेशल गोटी होती है इस किस्म की। ये देखें, अब आपने इसको चेक करना है कि जो है वो हम कौन सी गोटी यूज़ कर सकते हैं, जो ज़रा आपके पास अच्छी है वो देख लें। उसके लिए इसको ऐसे अंदर डालना है, ये छोटी है, ये देख करें, जो इसके अंदर फिट आ जाए अच्छे तरीके से ना, उसके साथ हमने इसको करना है। ये देखें, ये है वो भी इसमें फिट आ रही है। ठीक है, ऐसे इसके अंदर करना है। इसको खोलने के लिए एंटी क्लॉकवाइज होता है, ये ऐसे इसको करके हमने खोलना है। ये देखें, ये ऐसे लूज हो जाता है। ये देखेंगे, मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पर आपको ज़्यादा इजीली नज़र आएगा। ये देखिए, ये सारी एक दूसरे के साथ फिक्स है। ये देखिए, ये और ये नीचे वाली, ये दो, इसके बाद तीसरे नंबर वाली जो है वो देखें, वो भी फिक्स है। तो ये है नॉर्मल। इसको हम एक दफ़ा मैं आपको चेक करवाता हूँ ऐसे। ये देखें, ये इसका नट खुल गया है, ये गरारी है। इसको ऐसे करके चेक करें कहीं से ये ख़राब तो नहीं है। इसके अंदर जो दंदे लगे हुए हैं, ये जो पॉइंट्स हैं, तो ये ठीक है। ये जो कट है, कट वाली साइड पे इस तरह ये जगह बनी हुई, ये अंदर वाली साइड पे और ये वाली साइड बाहर रहनी है। ठीक है, इसी तरह इसको चेक करें, ये तकरीबन ठीक है, अच्छी हालत में है। तो इसको ऐसे लगाएं
इसको भी ऐसे अंदर लगाएं और ये नट जो है पहले हाथ से कोशिश करें ऐसे, ये देखिए ऐसे। अब ये गट्टी अंदर डालें, इसको टाइट करें और चेक करें। ये देखें, ये इतना सा काम था इसका, ये टाइट हो गया। ठीक है, अब इसको आपने जो है कोई कपड़ा रख लें, कोई भी चीज़ रख लें, इन गरारियों को इस तरह पकड़ दें। पकड़ने के बाद इसको आपने ऐसे टाइट करना है। ये लें, ये देखें, ये अब इसको निकाल लें। अब इसको चेक करें, ये देखें, ये इसके अंदर फिक्स होगी। अब इसकी कोई प्ले नहीं है इसकी, ये जो दो गरारियां थी इनमें बिल्कुल प्ले नहीं है। अब इसको हम दोबारा लगा लेंगे। दोबारा लगाने से पहले ये जो नट मैंने बताया था, ये बारीक साइड अंदर की तरफ और बड़ी साइड बाहर की तरफ, ये इसको दो चूड़ियाँ लगा लें। लगाने के बाद ये इसको उठाएं और आप ऐसे इसको चक्के को उठाएं और ये जो अंदर ऊपर वाली चैन का हिस्सा है इसको ऊपर करें और नीचे वाली चैन का हिस्सा उसको निचली जानिब दबाएं। ये देखिए, इसको ऐसे करें, ऐसे करके ऐसे दबा दें। ठीक है, ये इसके अंदर ये देखें फिक्स हो गया है। अब इसको आप अगर नट लगा हुआ है तो चाबी के साथ, और अगर नहीं तो आप इसको आराम से हाथ के साथ टाइट कर सकते हैं ऐसे। बस ये इतना काफ़ी है। ये अब इसमें जो प्रॉब्लम थी वो दूर हो गई है। और इसी तरह आपने ये जो इसको मैं ऊपर उठाता हूँ, सीधा करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। ये बहुत सारी प्रॉब्लम यहाँ पर बहुत अक्सर आई होती हैं और लोग इसकी वजह से परेशान रहते हैं। ये देखें, ये मैंने तार यहाँ से निकाली थी। इसी तरह इनको आपस में दबाएं और इस पे लगा दें। और ये देखें, अब मैं इसको आपको चला के दिखाता हूँ। ये इसकी आपको मैं रंग जो है वो चेक करवाता हूँ। ये देखें, अब ये बिल्कुल बेस्ट हो गया है, बिल्कुल ठीक है। अब इसमें कोई कड़कड़ की आवाज़ नहीं आ रही। तो ये था हमारा आज का साइकिल का एक छोटा सा रिपेयरिंग का मसला जो यहाँ पर अक्सर आया हुआ था। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और अगर आपको माउंटेन बाइक के मतलब गियर के मतलब कि ये गियर में अगर कोई मसला आ रहा है, पिछले गियरों में या अगले गियरों में नहीं लग रहे, तो आप कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं। एंड किसी वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि गियर किस तरह एडजस्ट कर सकते हैं, कि ये पूरी गरारियों पर कैसे चढ़ेंगे, कैसे उतरेंगे। इसी तरह ये अगली है तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।